असलम व्यवर्स आज मैं आपके साथ चॉकलेट वनीला डेजर्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये बहुत यूनिक रेसिपी है इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होगा बहुत यमी ये बनकर तैयार होगा चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ कि आपने कैसे बनाना है एक लीटर फुल फैट मैंने मिल्क ले लिया है दूध मैंने कच्चा लिया है सबसे पहले हम इसके नीचे फ्लेम ऑन कर लेंगे फ्लेम आपने मीडियम रखनी है हम इसको एक उबाल दिलवा लेंगे आधा कप मैंने दूध का ले लिया है दूध पका हुआ है और दूध मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है इसमें हम कस्टर्ड पाउडर ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेंगे कस्टर्ड मैंने वनीला फ्लेवर का लिया है पाँच चम्मच मैंने इसमें कस्टर्ड पाउडर के ऐड कर दिए हैं अच्छी तरह से मिक्स कर लिएगा ये देखें दूध में उबाल आ गया है फ्लेम मैं इसके नीचे हल्की कर दूंगी एक बार इसमें चम्मच चला दिएगा वन थर्ड कप मैंने इसमें चीनी का ऐड कर दिया है चीनी डालते ही इसमें चम्मच चला दिएगा ताकि चीनी नीचे लगे नहीं रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें वीडियो को लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें वन फोर टी मैंने इसमें इलायची पाउडर का ऐड कर दिया है इसे भी हम मिक्स कर लेंगे इसके अंदर अच्छे तरीके से चम्मच को थोड़ी थोड़ी देर बाद दूध में चलाते रहिएगा ताकि चीनी अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए चीनी अच्छे तरीके से मिक्स हो गई है दूध के अंदर अब मैं इसके अंदर वनीला कस्टर्ड ऐड करना शुरू करूँगी जो हमने मिक्स करके रखा था कस्टर्ड आपने थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है एक साथ ऐड नहीं करना है नहीं तो लम्ब बन जाएंगे इसके अंदर एक हाथ से कस्टर्ड डालते रहिएगा और दूसरे हाथ से चम्मच चलाते रहिएगा मुसलसल न सारा डाल दिया है मैंने अब हम इसको चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे लो फ्लेम पर ये देखें पाँच मिनट गुजर चुके हैं हमारा कस्टर्ड बिल्कुल रेडी है हम इसे उतार लेते हैं बिस्कुट का मैंने पूरा बॉक्स ले लिया है आप भी यही ले लीजिएगा बारह टिकी बैग्स हैं इसमें एक बैग के अंदर दो बिस्कुट हैं इसका हम चूरा बना लेंगे अब एक बाउल ले लिया है मैंने आप किसी भी शेप का बाउल ले लीजिएगा मैंने स्क्वेयर लिया है कस्टर्ड की एक लेयर लगा दी है मैंने इसके अंदर कस्टर्ड की लेयर के ऊपर मैं बिस्कुटों का चूरा लगा दूँगी चूरे की आपने थिक लेयर लगानी है इसके ऊपर मोटी करके लगाइएगा ये देखें लग गई है चॉकलेट सिरप ले लिया है मैंने इसकी एक लेयर मैं इसके ऊपर लगा दूंगी चम्मच की मदद से लगा लिएगा बहुत आराम से लग जाएगी मैंने बहुत बारीक इसकी लेयर लगाई है मोटी करके नहीं लगाई है ये देख लें आप लग चुकी है एक बाउल ले लिया है मैंने इसको मैं तीस मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दूंगी दूसरे बाउल में मैंने बर्फ क्यूब्स ले लिए हैं और पानी डाल दिया है जिस बाउल को मैंने तीस मिनट के लिए फ्रीज़र में रखा था डेढ़ कप मैंने उसमें क्रीम का डाल दिया है इस क्रीम को हम व्हीप कर लेंगे आपने इसको इतना ब्लेंड करना है कि ये स्टफ़ हो जाए ये देखें क्रीम स्टफ़ हो गई है कितनी इसकी भी बारीक सी लेयर हम इसके ऊपर लगा देंगे इस तरह से लगा दिएगा आराम से लग जाएगी करीम की लेयर लगाने के बाद बाकी का जो कस्टर बचा हुआ है वो हम इसके ऊपर डाल देंगे ये मैंने सारा कस्टर इसके ऊपर डाल दिया है बाकी की बची हुई करीम की लेयर हम इसके ऊपर लगा देंगे आधा कप अब मैंने कैरीमल सिरप का ले लिया है उससे हम इसकी सजावट कर देंगे ऊपर आप किसी भी तरीके से कर दिएगा मैंने इस तरीके से कर दी है ये देखें सारा कैरिमल मैंने इसके ऊपर लगा दिया है कितना ज़बरदस्त बनकर ये रेडी हुआ है अब हम इसको फ्रीज़र में रख देंगे चार से पाँच घंटे के लिए ताकि अच्छे तरीके से स्टेबल हो जाए ये मैं आपको दिखा देती हूँ ये देखें एक एक लेयर नज़र आ रही है इसकी हमारा डिलीशियस वनीला चॉकलेट डेजर्ट बिल्कुल रेडी है इस रेसिपी को घर पर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी